एक था बड़ा सा जंगल। सूरज की किरणें पत्तों से छन छन कर जमीन पर सोने की लकीरें बनाती थीं। उस जंगल में एक नन्ही चींटी रहती थी। नाम था चंपक। चंपक बहुत मेहनती थी। सुबह से शाम तक अनाज के दाने ढोती, अपने घर के लिए रास्ता बनाती। लेकिन उसका सपना था, एक दिन वह जंगल की सबसे ऊंची चट्टान पर चढ़कर सूरज को छू लेगी। दूसरी तरफ जंगल का राजा था, हाथी हेमू। हेमू बहुत ताकतवर था, पर अकेला था। उसके बड़े बड़े कान हवा में पंखे की तरह हिलते, पर कोई दोस्त नहीं, कोई जो उसके साथ हंसे बोले। वह सोचता, काश कोई छोटा सा दोस्त मिले जो मेरे साथ घूमे। एक दिन बारिश का मौसम आया, जोर की बारिश। नदी उफन गई, चंपक का सारा अनाज बह गया। वह रोते रोते नदी किनारे बैठी थी। तभी हेमू आया। उसने अपनी सूंड से चंपक को उठाया और बोला, नन्ही चींटी, रो मत, मैं तुझे नया घर बनवा दूंगा। चंपक ने आंसू पोंछे और कहा, हेमू अंकल, तुम इतने बड़े हो, मैं इतनी छोटी, तुम मेरी मदद क्यों कर रहे हो? हेमू ने मुस्कुराकर कहा, दोस्ती में बड़ा छोटा नहीं देखते चंपक, चलो साथ चलो। दोनों ने मिलकर काम शुरू किया। हेमू अपनी सूंड से बड़े बड़े पत्थर हटाता, चंपक छोटे छोटे रास्ते बनाती। रास्ते में एक समस्या आई, एक गहरा गड्ढा। हेमू ने कहा, मैं कूद जाऊंगा, पर चंपक बोली, नहीं, मैं रस्सी बनाऊंगी। उसने अपने चींटी दोस्तों को बुलाया। सैकड़ों चींटियां आईं। सबने मिलकर पत्तों की मजबूत रस्सी बनाई। हेमू ने रस्सी पकड़ी और धीरे धीरे गड्ढे के पार पहुंच गए। अब बारी थी चंपक के सपने की। वह बोली, हेमू अंकल, मुझे ऊंची चट्टान पर ले चलो। हेमू ने सूंड से चंपक को उठाया, अपनी पीठ पर बिठाया। धीरे धीरे, बहुत धीरे, वह चट्टान पर चढ़ने लगा। रास्ते में कांटे थे, कीचड़ था, पर चंपक हौसला देती रही। हम कर सकते हैं। आखिरकार दोनों चट्टान के सबसे ऊपर पहुंचे। सूरज डूबने वाला था, आसमान लाल नारंगी हो गया। चंपक ने अपने छोटे पांव फैलाए और चिल्लाई, मैंने सूरज को छू लिया। हेमू हंसा, उसकी हंसी पूरे जंगल में गूंजी। वहां से नीचे उतरते वक्त हेमू ने कहा, चंपक, तुमने मुझे सिखाया, ताकत सिर्फ शरीर में नहीं, दिल में भी होती है। चंपक बोली, और तुमने मुझे सिखाया, दोस्ती ऊंचाइयों तक ले जाती है। उस दिन से जंगल में एक नया नियम बना। हर शाम चंपक हेमू की पीठ पर चढ़कर सूरज को अलविदा कहती और हेमू अपनी सूंड से चंपक को हवा में घुमाता। जंगल के सारे जानवर देखते और तालियां बजाते। और हाँ, चंपक का घर, वह अब हेमू के कान के पीछे था। एक छोटा सा पत्ते का आशियाना, जहां से वह पूरे जंगल को देख सकती थी।